एक गांव में इंसान जैसा दिखने वाला एक कुत्ता रहता था। नाम था टोपू। टोपू बिल्कुल इंसान जैसे सोचता और समझता था। उसे हमेशा घड़ियों से बहुत लगाव था। एक दिन टोपू ने गांव के एक बुजुर्ग घड़ी मिस्त्री से घड़ी के पुर्जे, समय की कीमत और रिपेयर का काम सीखना शुरू किया। वो दिन रात मेहनत करता और अपनी गलतियों से सीखता। सालों की मेहनत के बाद टोपू ने अपनी खुद की छोटी सी घड़ी रिपेयरिंग की दुकान खोल ली। आज उसकी दुकान पूरे गांव में सबसे मशहूर है। टोपू ने सबको सिखा दिया कि मेहनत और सीखने की लगन से हर सपना सच होता है।